ये देखो मैंने लुकाना के नोवा 65 के फ्रॉक के साथ मल पकड़ा है। 1.5 kg 2 kg का है। और ये इस स्पॉट पे मैं फ़िशिंग करने के लिए आया था। मैं बोवी पठानकोट पंजाब स्नेक हेड फिशिंग। ये मेरे दोस्त लोग ये साथ में इंजॉय कर रहे हैं मेरे साथ। ये फिर ये तो सिर्फ जाल से पकड़ते हैं, मैं स्टिक के साथ ही हूँ। चलो आप बनाना, मैं इसका फ्रॉक में जाता हूँ। ये देखो मैंने सोल पकड़ा है, कम से कम 2 kg का है। गैस से बोल रहा हूँ तो 2 kg का है। ये मैंने पकड़ा है नोवा 65 प्रो के साथ। ये सुबह का मेरा फर्स्ट कैच है और मैं पठानकोट से आया हूँ 20-22 किलोमीटर घर से दूर। ये देखो वो भी स्नेक हेड पंजाब से। ओके।